नमस्ते दोस्तों, मैं डॉक्टर प्रद्युम्न शर्मा, एलर्जी, अस्थमा, डायबिटीज रोग विशेषज्ञ कुछ आपके सामने फैक्ट प्रस्तुत कर रहा हूं। आछी आछी, ये क्या बैड ओमन है? नहीं दोस्तों, ये छींक है। छींक एक बैड ओमन नहीं होता। जिस व्यक्ति को एलर्जी राइनाइटिस होती है, नाक का नज़ला होता है, उसको छींक आना अति आवश्यक है। छींक उसके लिए बड़ी परेशानी करती है। नाक बंद रहता है, नाक से पानी बहता रहता है और आए दिन उसको नाक में उंगली करनी रखती है, नाक में इच होती है, नाक में खुजली होती है और गले में कई बार थोड़ा थोड़ा थूक भी आता रहता है। छींक आना एक अशुभ नहीं है। छींक आने का मतलब है कि वो चाहता है अटेंशन। कृपया आप उसके ऊपर ध्यान दीजिएगा। उसको किसी प्रकार की नाक की एलर्जी है, उसको इलाज की सख्त ज़रूरत है। दोस्तों, इसके लिए सबसे बड़ी डिवाइस, सबसे बड़ी बात ये है, एक नेज़ल इन्हेलर। नेज़ल इन्हेलर एक ऐसा डिवाइस है जो तुरंत काम करता है, तुरंत निश्चित तौर पर छींकों से आराम देता है, नाक खुलता है, नाक की खुजली चली जाती है और पोस्ट नेज़ल ड्रिप जो होती है, गले में थूक आता है, ये जो करना पड़ता है, ये नहीं करना पड़ेगा। मैं आपको सबसे बड़ी बात बताऊंगा कि कैसे लिया जाता है। ये एक नेज़ल इन्हेलर है। नाना प्रकार के नेज़ल इन्हेलर मार्केट में है। एक छोटा सा नेज़ल इन्हेलर मैं आपको बताना चाहूँगा। इसमें सबसे पहले बात यह है कि एक तो राइट नोज में लेना है तो राइट हैंड में पकड़ें, लेफ्ट नोज में लेना है तो लेफ्ट हैंड में पकड़ें। कभी क्रॉस ना करें, कभी क्रॉस ना करें। उसी हाथ से लीजिएगा, उस साइड की तरफ से लीजिएगा, पहली बात। दूसरी बात, उसको पकड़ के हिलाइएगा, नाक बंद करिएगा, मुंह बंद करिएगा। मैंने क्या किया, नाक बंद मुंह बंद, नाक में इसको पुश किया। इसमें एक जेट होता है, ये देखिए एक जेट, देखा ना आपने, ये जेट, ये दवा का जेट होता है, नाक में जाता है। तो आप नाक को धीरे धीरे लंबी सांस लेके मुंह से निकालें, रोकना नहीं है। नाक से दवा लेकर के मुंह से निकालिएगा, लेफ्ट में नाक से दवा लेके मुंह से निकालिएगा। और थोड़ा बहुत भी है तो आप थोड़ा सा टिश्यू से नाक साफ कर सकते हैं, लेकिन आपने तरीके से लिया है तो आपको नाक की तकलीफ नहीं होगी। दोस्तों, साथ में ये मास्क अवश्य रखिएगा। ये आपको पॉल्यूशन से बचाएगा, कोरोना से बचाएगा, इन्फ्लुएंजा से बचाएगा। तो मास्क अवश्य रखिएगा, मास्क से आपका बचाव होगा। और साथ में ट्रीटमेंट ये है कि नेज़ल इन्हेलर है। नेज़ल इन्हेलर का लेने में आपको तरीका बताया। तो दोस्तों, छींक एक अशुभ नहीं है। छींक एक प्रकार का सिम्टम है, उसको नाक की एलर्जी है। छींक एक प्रकार का सिम्टम है, उसको नाक की एलर्जी है। छींक को अशुभ न माने, उस व्यक्ति को आप समझाइएगा, दवा सही समय से लीजिएगा, एलर्जी रोग विशेषज्ञ को दिखाइएगा, एलर्जी को आइडेंटिफाई करिएगा, किससे आपको एलर्जी आइडेंटिफाई हो जाए, उससे बचने की कोशिश करिएगा। ये तो बचाव है। इलाज में आपको मैंने बताया, कुछ दवाइयों के साथ में नेज़ल इन्हेलर लेना पड़ेगा। ये मेरे को आपको कहने का सद्भाव है। बहुत बहुत धन्यवाद।